जय हिंद दोस्तों, मैं सनी स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल एस टी कंप्यूटर क्लासेस पे। कैसे हैं आप? आई होप आप सब अच्छे होंगे। फटाफट जितने लोग जुड़े हैं कमेंट कीजिए। कमेंट कीजिए कितने लोग जुड़े हैं। कमेंट कीजिए। यार पर टाइपिंग करने चल रहे हैं जूनियर असिस्टेंट का, देखते हैं कितना WPM जाता है। कैसे हैं आप सब? फटाफट कमेंट कीजिए। जूनियर असिस्टेंट का किस पे करें? इंडिया टाइपिंग पे या थोड़ा सा पहले इंडिया टाइपिंग पे करते हैं, उसके बाद चलते हैं AR पर। ओके। कैसे हैं? मंगल किया जाए? इंग्लिश या मंगल? मंगल फोर्ट मारे पहले। देखते हैं कितना WPM जाता है। ये देखिए कौन सा लगाएं, कोई भी लीजिए, परिवार महत्व लगाएं। देखते हैं कितना WPM गया। आप सभी देखिए, अगर हमें स्पीड को इम्प्रूवमेंट करना है तो हिंदी मंगल कोड में तो हमें किस की पर क्या लिखाता है, ये कीवर्ड मुझे याद होना चाहिए। ठीक है। अगर हमें जैसे देखिए, यहाँ पर मेरा हिंदी दिख रहा है, कर्सर जहाँ लगाए हैं, अल्ट के साथ शिफ्ट कर देंगे तो मेरा इंग्लिश हो जाएगा। केस अगर आपका भी ऐसा कोई डाउट रहेगा तो ऐसे चेंज होगा यहाँ से। ओके, चलिए देखते हैं। पहले नंबर, प्रोनाउंसिएशन कीजिए कीवर्ड का लिखने से पहले। जैसे अभी देखिए मैं करूँगा। चलिए शुरू हो गया, देखते हैं। परिवार में शामिल, शामिल ज्यादातर सदस्य नैसर्गिक क्रियाएं हों, क्रियाओं द्वारा आपस में जुड़े होते हैं और कुछ जीवन के पथ पर चलते हुए समय के साथ विवाह, विवाह पश, देखिए पश्चात हमारे परिवार में शामिल हो जाते हैं। समाज में परिवार के दो स्वरूप पाए जाते, ये देखिए पाए जाते हैं। पहला एकल मूल परिवार, दूसरा संयुक्त परिवार, व्यक्ति के लिए परिवार व्यापक रूप में अपनी भूमिका निभाता है। किसी शिशु के जीवन में परिवार का अभाव होने पर उसका जीवन अनेक कठिनाइयों से भर जाता है। व्यक्ति का परिवार उसका छोटा संसार होता है। हम अपने जीवन में जो कुछ भी प्राप्त कर पाते हैं वह परिवार के सहयोग और समर्थन स्वरूप ही प्राप्त कर पाते हैं। हमारे पालन पोषण को हमारा परिवार अपनी
पहली प्राथमिकता समझता है, और जब तक हम सक्षम नहीं हो जाते हमारी सभी जरूरतों की पूर्ति निस्वार्थ भाव से करता है। जैसा कि हम सभी जानते हैं, परिवार के दो प्रकार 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 हैं, मूल तथा संयुक्त परिवार। मूल परिवार की बात करें तो यह पश्चिमी देशों की सभ्यता है, जिसमें दंपति अपने बच्चों के साथ निवास करता है। परिवार का ये देखिए 35 WPM गया है। हिंदी टाइपिंग मंगल फ़ॉन्ट हिंदी टाइपिंग था, किसका था? यूपी ट्रिपल SSC जूनियर असिस्टेंट का था। 35 वर्ड WPM गया। 35 क्या 35.5 कह सकते हैं, 36 WPM के आसपास गया। आपकी कितनी है? आप सभी के कमेंट कीजिए फटाफट। कितनी WPM है आप सभी लोग का? कमेंट कीजिए। देखिए यहाँ पर हिंदी लिखा है, अब इसे चेंज करते हैं, देखते हैं इंग्लिश कर। ये देखिए इंग्लिश हो गया। अब इंग्लिश देखते हैं कितना WPM जाता है। इनसे करते हैं इंग्लिश। ये देखिए इंग्लिश हो गया, क्योंकि मैं मंगल फ़ोन करता हूँ कुर्ती देव, मैं नहीं कर पाता। मैं उसका कोड नहीं सीखा, मेरे लिए बहुत कठिन है, क्योंकि मैं जानता हूँ करना, इसलिए कठिन है, बट मैंने कोड नहीं सीखा इसलिए। कैसे हैं आप सब? कमेंट कीजिए फटाफट, कितने लोग जुड़े हैं। चलिए देखते हैं 5 मिनट्स का इसका भी कोई वैसे रैंडमली लगाते हैं, देखते हैं। ये देखिए द वाइट एलिफेंट लगा दिए। देखता हूँ कितना WPM। नाम लिख दिया जरा सनी। ये देखिए सनी मेरा नाम भी है, खैर ओके। ये देखिए टाइम जैसे लिखना शुरू करूँगा, टाइम अपने आप ऑटोमेटिक स्टार्ट हो जाएगा। कैसे हैं आप सब? बताइए फटाफट, कमेंट कीजिए। हाँ, आज हम लोग का सेशन 2 है टाइपिंग का, जूनियर असिस्टेंट। देखिए आप अपने पहले फिंगर की पोजीशन को सेट कीजिए कि आपका फिंगर कहाँ है। फिंगर पोजीशन ASTF पर होना चाहिए। ओके, चलिए शुरू करते हैं। ONCEUPON टाइम, Dear ELIBEVRHERHERD of EIGHTY THOUSAND UNIPHANTS at the BODOM on the MAJESTIC PHIMLYAS ELEADER WAS IMAGNIFICENT and RARE BWHITET white PLEPHANT WHO WBAS and EFCREMYKIND kind HEARTEN SOUL SOL HE GREATLY LOBED HEGMOTHR WHO head GROWN ground BLIND and EFWBLE and COULD not LOOKOUT for HER ESELF herself EACH day this WHITE ELEP PHANT elephant WLD go DWP INTO
the FOREST in ERTH of EFWD he WLD LWK for the BES of WILD FRUIT to SEND sent to his MOTH mother but AS his MOTHR mother BR RECEIBED any was BECAUSC his EMEWSENGERS WLD ALWYSEAT them up THEM ESELBES themselves EATH ENIGHT night WHN he RETURNED HOME he WLD BSURP RISCD to EHEAR that his MOTHR mother had been ESTRABING all day. He WA was ABESOLUTELYDISGUSTED with his HERD here THN then ONE TDECIDED to LEABE them all BEHIND and DISP APPEARED in the MIDDLE of the NIGHT LONG along with his dear OTHR mother he TWK here to MOUNT CHAND RAN Chandrana to LIVE in RCCABEBESIDE RBEA UTIFU LAKE that was COBERED by GOE RGEOUS PINK LOTUS Lotus it so HAPPEN happened that ONE day when the WHITE ELEP elephant was EFWDING he HEARD had LOUD CRIES IFORESTER cluster FROM BENARAS had LOEST he WY in the FOREST and WA was AB ये देखिए 42 WPM गया हुआ है। देखिए 42 WPM गया है जिसपे इंडिया टाइपिंग पे मारे हैं। देखिए 42 WPM आपका कितना है बताइए फटाफट आप सभी को। बयालीस WPM गया इंडिया टाइपिंग पे। ओके देखते हैं यार टाइपिंग पे कितना आ जाता है। AR टाइपिंग पे एक ही मारा जाए और एक कल मारा जाएगा। ओके देखते हैं कितना जाता है। ये UP 80 का लगा रहे हैं। और कहते हैं आप सब कितने लोग जुड़े हैं कमेंट कीजिए। आपका कितना WPM है कमेंट कीजिए फटाफट। देखिए मैं फेस का कर रहे हैं। फेस मैं नहीं दिखा रहा हूँ कोई दिक्कत नहीं क्योंकि आपको कंटेंट में कोई कंप्रोमाइज नहीं। जिस पे मेन टाइपिंग जानी है इंडिया टाइपिंग पे गया। अब इस पे देखते हैं कितना WPM जाता है जूनियर असिस्टेंट का। जैसे इसमें की काउंट करता है तो हार्ड लगाएं इजी लगाएं कोई
प्रॉब्लम। ये देखिए मीडियम लगा दें हैं, ओके, क्योंकि इसमें की काउंट करता है कोई, इससे मतलब नहीं है। ये देखिए यही है द पॉइंट है। देखिए टाइम अभी 0 मैंने कर दिया, अभी मैं मार भी नहीं रहा हूँ। थोड़ा सा इसे सब कुछ सेट कर लिया जाए, कहाँ पर लगाया जाए, यहाँ पर कर दिया गया, ओके। मार्क लगाना ही हूँ, देखता हूँ कितना WPM जाता है। चल रहा हूँ मानने, कमेंट कीजिए आप सब फटाफट। देखिए द PETITIONER स्मॉल SMANUFACTURINGUNIT the IWSUANCE of RWRIT of CERTI ORI ARI Quadri RARI to QASH the ORDR the of the AWSIST COWM IWS Commissioner of ESTAT TAG IMPU GNED DR Order D ATED 20 JANU ARY जनवरी 2025 INBOBELBES the CNCEWS of the PETIT INOERS ENER TTIONER पर गलत हो रहा क्या भैया, PETITIONERS ओ कहाँ गलत हो रहा, ओहो इतना टाइम बताओ। PETITONERS GSTREGISTRS and the IMPOSITION imposition ESTION imposition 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 of HABY ALTY penalty the PRIMALY CBEFORD WETHR the ESUWMALYCNCEWLation of GST ELICENSP WITHUT without TROBIDING RCL clear and ESPECIFIC NOTICE notice CSATI ESATIS FIE the MAND AT of ESEC session 29 of the UTARPR ADES GWO DS and DSERBICES टैग ACT टैग 2017 PETITIONER ARGES that the DEPARTMENT of AILED ADHERE to the PRINCIPLES of NATURAL USTIP and that the ELE NIC reference PORT USED as RTWL for ADM and ISTRATIB
CONVENIENCERATHR Rathan Ben for ENSURINFAR fire PLAY play in RESPONSC response the LEARNEDSTANDING COUNSEL council AWPEARING for the STAT of UWTARPRADESHARGES that the STAT is a TRUSTW LCREVENUP and MUSTACTWIFPLY2CURV PMENA देखिए 37 WPM 134 बार बैक स्पेल ले लिए तब भी क्वालिफाइड है, उसमें कोई दिक्कत नहीं। एक गलत हो गया, वही लास्ट वाला गलत हो गया, बैक स्पेस बहुत ले लिए लेकिन तब भी क्वालिफाई है। 37 WPM गया। कैसे हैं आप सब, कमेंट कीजिए। अच्छा ये बताइए कितने लोग जुड़े हैं, कमेंट कीजिए फटाफट। जितने लोग जुड़े हैं कमेंट कीजिए। हिंदी का नहीं मारते हैं, ओके। वीडियो को समाप्त करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।